आपने खाना खाया? मेरे पास खाने के लिए कुछ नहीं है। आपकी वालिदैन? सेटा आपकी वजह से आपके पास कपड़े भी नहीं साफ पहनने के लिए? तो मेरे अजीज साथियों और मेरी बहनों, आप लोगों को पता है कि हम कितने खुशनसीब से हमारे पास रहने के लिए घर, खाने के लिए बेहतरीन खाना और पहनने के लिए बेहतरीन से बेहतरीन लिबास है। मगर जो हमारे सलाहदादा बहन भाई हैं, इनके पास कुछ भी नहीं है, ना रहने के लिए घर, ना खाने के लिए खाना और ना पहनने के लिए लिबास। आगे बढ़ें और इनकी मदद करें। जिनके पास कपड़े हैं वो इनको कपड़े दें, जिनके पास जूते हैं वो इनको जूते दें, जिनके पास मेडिसिन है वो इनको मेडिसिन दें, जिनके पास खाना है वो इनको खाना दें। ये हमारा फ़र्ज़ भी है और ये दीन का हुक्म भी है। आए आगे बढ़ें और इनकी मदद करें।